सो लेट्स सी कि वो क्या बोलते हैं एंड लेट्स सी मैं कार्ड उस तरफ कर रही हूँ ताकि हम देख लें सुशांत क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्योंकि क्लियर सुशांत का कार्ड आया है. सो लेट्स सी व्हाट ही वांट्स टू से. ओके, सो सुशांत, what do you want to talk about? Queen of Wands, connection, happy home. तो लिटरली ये एनर्जी है जहां पर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स और अच्छा ये देख के डरना मत, ये पीहू की कारीगरी है सारी. बीमार है तो अब जो भी बोलते करवाना पड़ता है ना. मैं रेस्ट तब करूंगी जब मेरे से नेल पॉलिश लगवाओगे, और नेल पॉलिश देखो कैसे लगाई है. ओके, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, टू ऑफ कप्स एंड 10 ऑफ कप्स. नाउ एनर्जी इज देयर आर सम मीटिंग्स दैट आर प्लान्ड. मुझे लिटरली ऐसे ही दिखाई दे रहा है कि कुछ मीटिंग्स हैं जो प्लान की गई हैं. नाउ व्हाई आर दिस मीटिंग्स प्लान्ड, लेट्स सी. और ये लिटरली ऐसे लग रहा है जैसे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स ने कुछ मीटिंग्स प्लान की हैं. और व्हाई आर दीज मीटिंग्स बीन प्लान्ड? 10 of cups again, harmony and possibilities, to see the possibilities and to save a family maybe. तो literally क्योंकि family की energy है और इट इज टू सी द पॉसिबिलिटीज कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, क्या क्या चीजें हैं, कहाँ कहाँ हो सकती हैं. सो इट इज लुकिंग लाइक, क्योंकि 10 ऑफ कप्स की एनर्जी 2 बार आई है. दिस इज फैमिली एनर्जी एंड कहीं ना कहीं हार्ट से निकलकर थर्ड आई में डॉल्फिन्स जा रही हैं. इंफॉर्मेशन फ्लोइंग, सो फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन. एंड देन ईगल, ईगल आई से सारी चीजें छुपती नहीं है कुछ भी. तो लुकिंग एट थिंग्स फ्रॉम एन ईगल आई. तो यहाँ पर लिटरली मुझे एनर्जी दिखाई दे रही है वेयर थिंग्स आर गोइंग टू कम टू मेन स्ट्रीम, जो ऑलरेडी आना शुरू हो गए हैं. विद सुशांत इज ऑल्सो सेइंग, एंड विद दैट ही इज ऑल्सो सेइंग कि कुछ कनेक्शंस जो हैं वो विजिबली सामने आना शुरू होंगे. कुछ चीजें जो हैं, कुछ कनेक्शंस, कुछ फैमिलीज, कुछ कनेक्ट्स वो विजिबली सामने आना शुरू होंगे. और दैट्स द एनर्जी दैट आई एम सीइंग हियर, दैट कुछ मतलब लिटरली कुछ कनेक्शंस विजिबली सामने आना शुरू होंगे. लेट अस आस्क हिम कि ये जो दिशा वाला, क्योंकि सुशांत ने बहुत पहले, इफ यू गाइज रिमेम्बर, सुशांत ने बोला था कि मेरा जस्टिस होने से पहले दिशा का केस सॉल्व होगा, दिशा के बाद ही और कुछ होगा. सो लेट्स सी इफ ही वांट्स टू से एनीथिंग अबाउट दिशा. एंड 7 of wands की एनर्जी एंड ace of swords की एनर्जी. दिस इज डेफिनेटली कम्युनिकेशन. somebody is looking empress, somebody is looking at everything. और अगर आप वो एनर्जी देखो तो लिटरली अभी उसके फादर ने खुद एक्सेप्ट कर लिया है दैट इट वाज अ मर्डर. क्योंकि मुझे पहले बोला एक्सीडेंट था और सुसाइड बोला, लेकिन ये सुसाइड नहीं है. एंड लिटरली द एनर्जी इज दैट थिंग्स आर बीइंग looked into, and there is an energy of communications coming. So दिशा के केस में चीजें तो दिशा के केस से ही शुरू होंगी. So let's see what are we going to see in Disha's case. Sushant, breakthrough. Now you see these cards speak, right? These cards speak breakthrough. और breakthrough के बाद क्या है? King of Swords, the control, who was trying to control everything. और ये breakthrough का कार्ड एक्चुअली जस्टिस का कार्ड है, 11 नंबर. तो the King of Swords, who was trying to control everything, there is going to be a breakthrough there in that Disha Salyan's case. And let him ask if he has to say anything about his case, Sushant. And when I see his card, then I will stop. Okay. So in his case, so there is definitely things coming out in his case also. Let's ask how and when, क्योंकि communication है और 8 की एनर्जी है दोनों तरफ. ये 17 है, ये 8 of wands है. तो let's see Sushant's case. Intensity. See the cards are very clear कि चीजें जो हैं वो इंटेंसिफाई होने वाली हैं. जस्ट बी रेडी टू रिसीव, जस्ट बी रेडी टू रिसीव एंड थिंग्स विल बी इंटीग्रेटेड. तो मुझे ऐसा लगता है कि सुशांत दिशा के केस से धीरे धीरे वो चीजें जो हैं इंटीग्रेट होना शुरू हो जाएंगी. और ये दोनों बहुत चू चू कर रहे हैं, ये सामने बैठे हैं. तो दिशा के केस से चीजें जो हैं वो इंटीग्रेट होना शुरू हो जाएंगी, और उस इंटीग्रेशन से जो चीजें हैं वो मूवमेंट की तरफ जाना शुरू हो जाएंगी. यू जस्ट हैव टू बी रिसेप्टिव and you will see things happening. So literally that energy is very clear about Sushant's case also.
Now I want to ask one more thing, and if you want to ask something आप भी पूछ सकते हो, but मुझे पूछना है about his comeback. Okay, so if this will lead to his comeback. 7-4 I can see. Sushant, wow. Wow, this is beautiful. अगर दिख ले, ये लो जय माता की, मैं यही बोल रही थी कि अगर सुशांत दिख जाता तो और वंडरफुल होता. And if you see, if this will lead to his comeback, family, home, mother energy, empress, things coming to light, coming back, सफेद घोड़े पे, he's there. So if this will lead to his comeback, I clearly can see the answer is yes. There are 2 10s here, 10 10, and 5 6 7 8 9 10. Total is also 10. So that's definitely there. And let's see, Sushant, King of Swords. what else do we want to say? स्वागत तो करेंगे ही, किंग ऑफ सोर्ड्स. सो कम बैक और किंग ऑफ सोर्ड्स उन्होंने क्लियर दे दिया. सो इट इज डेफिनेटली गोइंग टू लीड टू हिज कम बैक. एंड Sushant, if this is it, you can show me. King of Wands. If there is more, you can always let me know. Okay. Patience. ठीक है, पेशेंस, मूवमेंट, स्टेइंग स्ट्रॉन्ग, एंड देन डेविल पे अटैक. सो स्टे स्ट्रॉन्ग. डेविल पे डेफिनेटली अटैक होने वाला है. एक्शंस जो हैं वो लिए जाने वाले हैं अनडाउटेबली, और डेविल भी अपनी तरफ से बहुत कोशिश करने वाला है. बट इट इज द एनर्जी वेयर यू स्टे स्ट्रॉन्ग एंड वॉक अवे फ्रॉम negativities. Just stay away from negativities. And मुझे ऐसा लगता है जैसे काफी strong actions जो हैं वो already planned हैं, और planned है तो वो एक्शन होंगे भी undoubtedly. And this is 10 and victory, 10 and 6, and this is the energy of literally the energy of after a lot of burden and a long travel, there is an energy of victory. So मुझे लिटरली ये एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग और पावरफुल लग रही है. आई थिंक दैट ही वांट्स टू से समथिंग एल्स ऑल्सो. सो लेट मी पुल आउट 1 or 2 more cards and see what he wants to say. Shant. Okay. You guys know why this is like that, right? Mirror, treat your body like the palace it is. Tower, unplug and relax for a spell. 43 is 7. And it's very clear energy. It is very, very clear energy. Everything is going to be crystal clear like a mirror. और बॉडी की एनर्जी आनी ही थी अनडाउटेबली, बिकॉज ही इज नॉट हाउ ही वाज. एंड टावर की एनर्जी है. लाइक लिटरली दिस इज द टाइम वेयर यू रिलैक्स एंड लेट थिंग्स हैपन. बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है. और कहीं ना कहीं वो ये एनर्जी वो भी है कि जो हमने अब तक सीखा है उसको अप्लाई करने का टाइम जो है वो बहुत पास आ रहा है. और अभी से स्टार्ट अप्लाइंग the things that we have learned from Sushant. Okay, tower, big tower moments. So if they are going to come, and जबरदस्त तरीके से आने वाली है tower moments. तो be ready for them, but be in balance. I think that's one of the most important things. Be in balance. Why? क्योंकि हमारी expectations होती है ना, फिर हम divine timing को question करने लगते हैं. That's something that we don't have to do. And I think that just believe in divine timing. Okay, and things will work out. So अब देख लेते हैं कल की एनर्जी कैसी रहने वाली है.